Hello guys and welcome to Mumbai, the city of dreams. But these bigger dreams of the cities are always accompanied by a very busy, hectic and a stressful life. And finding inner peace over here is not that easy. But for all my fragrance lovers in Mumbai, one perfume shop at Kolaba, Mumbai will make them go nostalgic and they will experience a feeling of heaven on earth in the middle of the stressful city life. For that, you need to get down at Churchgate station, and from Churchgate, you can catch a cab or bus to Kolaba. This is exactly opposite, you can see the Churchgate station. So today we'll be going to Kolaba walking instead of catching a cab or bus, and we'd like to show you some historic, iconic places on the way from Churchgate to Kolaba. Now this building exactly opposite is the Churchgate station where we got down from our train. Next to it you can see the Bombay High Court. And just next to the Bombay High Court we have the Rajabhai Tower. And this lush green ground which I am standing is the Azad Maidan. And moving ahead we will find this iconic historic place known as Kala Ghoda, where Kala Ghoda festival is held every year. And this shop which you see next to it is called as Rhythm House, which was once upon a time the biggest cassette store in Mumbai, but now unfortunately it's closed due to mobile phones and digital media. And exactly opposite to Kala Ghoda, we have one of our oldest library known as David Sassoon Library. It is very old building with wooden architecture inside the hall and huge reading spaces. And exactly opposite to the library, we have Jahangir Art Gallery founded by Sir Kawasji Jahangir. Here, entire year you will find exhibitions held by world-renowned painters and artists. And from this art gallery, we will walk towards Chhatrapati Shivaji Vastu Sangrahalay, which is just at a distance of 2 minutes. On the way, you will find beautiful artists displaying their talents or selling their valuable stuffs, portraits, paintings, old coins, and many other things. And all these paintings are handmade and they are very unique. One must visit this lane next to Jahangir Art Gallery and Chhatrapati Shivaji Vastu Sangrahalay. You can see this person writing names on tiny rice grain, a very difficult task to do. I had forced my father once to buy me one of it when I was small. Yes, we have arrived at the museum. The wall to my left belongs to the museum. This is one of my favorite places, Shri Chhatrapati Shivaji Maharaj Vastu Sangrahalay. I clearly remember my parents very often used to bring me at this place and I enjoyed a lot in my childhood. And even from my school with friends, we had multiple visits at this place. And it was very nostalgic for us at that time. Exactly opposite to the museum, you can see National Gallery of Modern Art. This yellow building which you see ahead is the Regal Theatre Kolaba. And just next to Kolaba is the lane where we get the entry into Kolaba Causeway and the Kolaba Markets. And this white color building to the left of Regal Cinema is the Taj Hotel. And below Taj Hotel you will find the Gateway of India. This building which you see is the police headquarter building built during the British Raj. King of Baroda, Khande Rao II, had donated 2 lakh rupees for the construction of this building.
Oh wow, you can see super hit film Gadar being run in the Regal Cinema. Just next to Regal Cinema, this is the lane where Kolaba starts. In this lane, you'll find beautiful restaurants, cafes, street shops selling their valuable stuffs. This is the Leopold Cafe. Now once you walk for about 5 to 10 minutes in this lane, we come across beautiful Attar houses of Mumbai. You need to remember this landmark, Bheed Bhanjan Mahadev Shiva Temple, and the lane just next to it takes you to the most beautiful Attar houses. And finally, we have reached our heavenly destination, Attar Mohammed Ayub and Company. Wow, as soon as you enter the shop, you'll see these beautiful leather kuppies, which are used to store the attars, which is one of the traditional way of storing it. Now this shop is very very famous for its Dhanal Oud and its Mukhallats. Now for the people who are new, I would like to tell you Dhanal Oud is nothing but the oil which is extracted from the agarwood chips or agarwood which is found in Assam, and Mukhallats are nothing but a mixture of different perfumes, essential oils to create a new blend of a perfume. These beautiful wooden chips are called agarwood chips or oud chips, and literally they are costlier than gold. Yes, really they are very very costlier than gold. This few grams of chips will cost you thousands or even lakhs depending on the quality of the chips. The mention of agarwood trees is found in our Indian scriptures in the Vedas as a very fragrant material which is oriental woody and soft fruity floral, and it has many medicinal properties which were described in Sushruta Sahita and also in the Shahi Muslims. And in the Hebrew Bible, it is mentioned as the lion of aloes with a complex compounded perfume. Now this oil which is being decanted in smaller bottles is the agarwood oil from Assam, known as Hindi Sufi, also known as Hindi Kadim, which is again packed in these smaller wooden boxes which are very strong, sturdy, beautiful and attractive. I found this kind of packaging first time at this shop. I had met his father and he gave me rukhas, and it was beautiful. It put a lot of rukhas on my body. And he was also a wonderful person, but this time I'm not even able to meet him. But बड़ा मज़ा आया था आपके वालिद के साथ में भी, और उन्होंने भी मुझे अच्छी अच्छी बात समझाई, और वहाँ से उस दिन से आज 20 साल से मैं यहाँ पे आ रहा हूँ. तो हाँ वाह वाह बस हाँ वही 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 खुशबू वही यादें, जिसको खुशबू के साथ में वो याद भी आ गई है. Shukriya, shukriya. Thank you. The best shop. I have been coming here for last 20 years. 20 years. 20 years? Yes. And in the Corona pandemic, they sent me a super shamama. Okay. By a courier. Absolutely fantastic. And I used it. And then again I came here. Yeah. So I wish him all the best. Thank you, sir. And, I'll keep coming here because it's a wonderful shop and wonderful people, and they're all very cooperative, yeah, and loving. That is why I come here. Yeah. Okay, thank you very much.
नमस्ते सर जी, ठीक है, ऑल गुड, आप कैसे? नमस्ते सर, नमस्ते सर, ये सोएब भाई सन ऑफ मोहम्मद अयूब, दिस इज द फाउंडर ऑफ द शॉप सर। आपका शॉप कितना पुराना है एंड मेन मेन ट्रेंडिंग चीज़ें हमारे यहाँ पे जो मिलती है उसके बारे में? जी सर जी, कैन यू ब्रीफ द हिस्ट्री प्लीज? ओके, हमारी दुकान को फर्म को ये 45 साल के ऊपर हो रहे हैं, 1980 से पहले से है मोहम्मद अयूब एंड कंपनी। और हमारा मेन जो है ऊद और दहनलूद का है। अच्छा, ऊद और दहनलूद जिसमें हिंदी कदीम है, अजरकी है, मलकी है, अमीरी है, दहनलूद सुल्तानी है और मुखलत मिडिल ईस्ट, जैसे अहूद हो गया, मलकी हो गया, वाव हो गया, शबाब हो गया, सुल्तान हो गया, काबूस सुल्तान, मुखलत सलमा हो गया, ये सब जो है ऊद बेस पे हमारे ट्रेंडिंग मुखलत हैं। अच्छा, जो आप ट्राई कर सकते हैं, उसके बाद आपको फील होगा मिडिल ईस्ट का, मिडिल ईस्ट की फील मिलेगी, उडी मिलेगी आपको, स्पाइसनेस मिलेगा, अपना फ्रेंच नोट मिलेगी, मतलब सब हमारा जो मेन बेस जो काम है वो है मिडिल ईस्ट के कस्टमर को फॉलो करना। अभी ट्रेंड ये हो गया है कि अब इंडियन आदमी इस पर अग्रेसिव है लेने के लिए, अब मुखलत इंडियन आदमी ले रहा है, ऊद ले रहा है, दहनलूद पर लेने को जो है आगे बढ़ रहा है, मतलब दहनलूद के बारे में स्टडी करके दहनलूद लेना चाह रहा है, जानना चाह रहा है कि आखिर इतना एक्सपेंसिव है तो किस वजह से है। ठीक है सर, तो अभी नियर अबाउट मिडिल ईस्ट तो मेन है, इंडियन कस्टमर भी हमारे बहुत हैं। आप जैसे कस्टमर, जैसे आप पहले आए, काफ़ी चीज़ें लिए, आज आप माशाल्लाह वीडियो बना रहे हैं, कुछ नसीबी है कि आप जो हमारी वीडियो बना रहे हैं। नहीं वही मैंने आपके यहाँ पे जाना, क्या चीज़ है ऊद, अगर ऊद क्या होता है, जी सर, कलर्स देखे जी, तो मैंने जस्ट टू स्प्रेड अवर्ड अमंग्स माई फ्रेंड कि ये दुनिया अलग ही है, जस्ट आओ एक्सप्लोर करो जी, बराबर, इट इज प्योरली बेस्ड ऑन नेचुरल थिंग्स, मतलब फ्रेंड्स एकदम अपोजिट है, ये अपने सब इंडियन ट्रेडिशनल अतर है। करेक्ट, और सबसे बेस्ट जो है ऊद इंडियन माना जाता है, अपने इंडियन ट्रेडिशनल अतर्स जो हैं वो सबसे बेस्ट हैं, जो भी फ्रेंच नोट बन रही है वो सब इंडिया से ही इंग्रेडिएंट जा रहे हैं बाहर। करेक्ट, कोई भी स्पाइसी है, कोई भी उडी है, एवरीथिंग, जैसे जड़ी बूटी है, जो भी जा रहा है सब इंडिया से जा रहा है, पूरा इंडिया से जा रहा है बाहर, तो वो फ्रेंच एक अलग वेरियंट हो गया, देसी हमारा प्योर अलग वेरियंट हो गया। फ्रेंच परफ्यूमरी का भी बेस इज इंडियन ओनली, मतलब जो भी बेस मटेरियल यूज होता है वो हमारे यहाँ से। हाँ, जो भी बेस मटेरियल यूज होगा वो अपना इंडियन ट्रेडिशनल अतर ही है, उनकी टॉप नोट देखो आप, उनका ड्राई डन देखो, उनका मिड नोट देखो, कुछ चीज़ें हैं जैसे सेडार हो गया, बग अमाउंट हो गया, और कई चीज़ें हैं जो उसमें एडबल होती है, लेकिन टॉप नोट, बेस और मिड नोट के लिए आपको अपने इंडियन ट्रेडिशनल अतर यूज़ करना ही है। बिना ऊद के कोई स्प्रे कंप्लीट नहीं है, अगर वो उडी में बना रहा है। बराबर, पचोली हो गया आपका, पचोली हमारे पास भी है, प्योर है एकदम फर्स्ट क्लास, तो ऊद, पचोली, रोज, केवड़ा, अंबर, इन सब चीज को छोड़ के बेस में और क्या बनाएंगे। करेक्ट, तो जितने भी अपने इंडियन ट्रेडिशनल अतर्स हैं, अब इंडियन जो हैं जानकार हो रहे हैं, जागरूक हो रहे हैं कि हमको ये चीज़ लेना है, अब फ्रेंच से हटकर अब रियल इंडियन ट्रेडिशनल अतर पर फोकस कर रहे हैं अब। करेक्ट, थैंक्स सोएब भाई, थैंक यू वेरी मच, वी विल हैव अ लुक एट योर शॉप जी, प्लीज यू कैन हेल्प अस विद योर प्रोडक्ट्स। जी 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 जी, इंशाल्लाह, जरूर जरूर। यू आर फेमस फॉर ऊद एंड ऊद ऑयल, बट आपके मुखलत भी काफी, यू नो, वी लव वेरी मच, जस्ट कैन यू प्लीज एलाबोरेट ऑन? सबसे बेस्ट तो आपके सामने रखा हुआ है मुखलत अहूद, या 10 सालों से टॉप सेलिंग मुखलत है। अच्छा जी, मुखलत अहूद हिंदी कदीम 80% है इसमें, या। और फिर उसके बाद जो है इंडियन अतर मिक्स है, समझे, हाँ, अपने जो प्योर अतर्स हैं उसका कॉम्बिनेशन है, वुडी है, स्पाइसी है, लेदरी है, पंजंट खुशबू है, थोड़ा सा फ्लोरल है, आप चेक करो। यस गाइस, ऊद टिपिकल हिंदी कदीम ऊद की बेस नोट्स पे, एंड ओपनिंग में यू विल गेट लेदरी अकॉर्ड्स, जो अगर वुड की चिप्स बर्न होती है आपने देखी होगी कभी, टिपिकली अगर वुड की चिप्स बर्न होती है सेम, बराबर, अलोंग विद सम फ्लोरल नोट्स लाइक मोतिया जास्मिन, बराबर, एकदम बराबर, सुपर्ब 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 ब्लेंड, आई पर्सनली लाइक इट एंड आई पर्सनली वेयर इट,
when I go for my special occasions. This is superb trending and honestly I love it very much. Thank you sir. इसके बाद जो है मुसल्लत मलकी है, ये भी बेस्ट सेलर में है अऊद के बाद। ये रोज़ और ऊद का कॉम्बिनेशन है, इसमें इंडियन प्योर ऊद और रूह गुलाब का जो है ऊपर लेयर दी गई है। ये हाँ टॉप नोट में आपको जो है रूह गुलाब की खुशबू देगा, फिर उसके बाद ड्राई डाउन में उडीनेस आती जाती है, इंडियन ऊद की खुशबू रहती है। टॉप नोट्स पे यू गेट सुपर्ब ब्लश, सुपर्ब यू नो व्हाट यू से ऑफ रूह गुलाब। जो रूह गुलाब जो आपने मेरे व्यूअर्स मतलब जो फ्रेग्रेंस लोग रूह गुलाब तो पता ही होगा। एंड अलोंग विद दैट वी हैव बेस नोट्स ऑफ ऊद। कौन सा ऊद है इसमें? इंडियन ऊद, इंडियन प्योर ऊद। हां हिंदी कदीम नहीं है बट प्योर प्योर ऊद है, बेस इज ऊद। हां हिंदी कदीम सिर्फ अहूद में है। अच्छा अगेन इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ रोज एंड ऊद, यू विल लव इट लाइक एनीथिंग। मुखल्लत मलिकी, मुखल्लत मलिकी। उसके बाद है मुखल्लत सलमा, ये फ्रूटी नोट्स पे है, फ्रूटी है, स्वीट है, लेदरी है, थोड़ी सी उडी है। दिस सलमा हैड परचेज्ड फ्रॉम अंकल वन ईयर बैक, सुपर फ्लोरल नोट्स बराबर, बेस इट इज वुडी उडी एंड वेरी फ्रेश, फ्रेश खुशबू बराबर, और हेडेक नहीं है, लाइट खुशबू है, वेरी लाइट। ये हम लोग वी कैन वेयर इट इन कैजुअल वेयर आल्सो, ऑफिस में काम करते बराबर बराबर, इट वोंट ऑफेंड एनीवन। मुखल्लत सलमा, मुखल्लत सलमा। अभी आ गया मुखल्लत एनबीआर, ये जो है उडी है, अरोमेटिक है और थोड़ा सा फ्लोरल है, पंजेंट हल्का से है ये पंजेंट। हां मुखल्लत एमबीआर अगेन इट इज बेस्ड ऑन ऊद, ऊद इंडियन प्योर ऊद, इंडियन प्योर ऊद, वेरी फ्लोरल, वेरी फ्लोरल। इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ फ्लोरल्स बुके लग रहा है, बुके लग रहा है, अ वेरी सुपर ब्लेंड एमबीआर। मुखल्लत वाओ, ये जो है न्यू कमर्स का सबसे फेवरेट है मुखल्लत वाओ। ये उदी, कैरेमिली, चॉकलेटी, मस्की, ये नोट्स है इसमें आप और हल्का सा स्पाइसी। मुखल्लत वाओ, ओपनिंग यू विल गेट वेरी वेरी गुड चॉकलेट अलोंग विद कैरेमल बराबर, बेस नोट्स यू विल गेट ऊद। दिस इज लाइक यू नो पीपल लाइक अस टीनेजर्स, ऑफिस गोइंग पीपल विल लाइक एनीथिंग, विल लव इट, सुपर। मुखल्लत वाओ, इफ यू वांट चॉकलेटी कैरेमली बेस नोट्स अलोंग विद ऊद लिली फ्लावर की जैसे खुशबू मिलेगी, उडी मिलेगी और बिल्कुल सेटल नोट है, हाँ एकदम लाइन एकदम ऊपर से नीचे तक सेटल चलती है। तमीम अल मस बराबर, अगेन इट हैज वुड बेस, ओपनिंग यू विल गेट पाउडरी टैल्कम नोट्स, लिली की नोट्स जैसे खुशबू आती है, लिली फ्लावर, सुपर कॉम्बिनेशन ऑफ पाउडरी टैल्कम विद लिली फ्लोरल एंड ऊड, बेस्ड ऑफ ऊड, बेस्ड ऑन ऊड अगेन, और इसमें अमीरी दहनालूद पड़ा हुआ है। इट इज नॉट इंडियन ऊड, इट इज दहनालूद अमीरी, अमीरी इंडियन है लेकिन हाई ग्रेड ऊड पड़ा हुआ है, हाई ग्रेड इंडियन ऊड अमीरी, अमीरी अमीरी। तमीम अल मस्त बेस्ड ऑन अमीरी दहनालूद, दहनालूद अमीरी, यस सुपर सुपर और वेरी सूदिंग, ये वेरी सूदिंग, स्मूथ, वेरी स्मूथ, वेरी, ये जिसको पसंद आता है फिर कोई मुखल्लत नहीं पसंद करता है, ये मुखल्लत की ये खासियत है, थोड़ा फ्रेंच टाइप, हाँ हाँ थोड़ा सा फ्रेंच में है, थोड़ा सा उडी में है, दिस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रेडिशनल इंडियन अतर सटल नोट्स, फ्रेंच नोट्स, सुपर। मुखल्लत काबूस, ऊद बेस पे इंडियन ट्रेडिशनल खुशबू है मुखल्लत काबूस, इसमें आपको अंबर, जैफरॉन, रोज ये टॉप नोट पे आपको मिलेगा, ड्राई डाउन पे एम्बरी और उडी रहेगा। मुखल्लत काबूस, दोज हू लाइक ट्रेडिशनल अतर्स, जिसको जैफरॉन पसंद है, रोज पसंद है, ऊद पसंद है, तीनों का कॉम्बिनेशन चाहिए तो यू
फुल ट्राई मुकल्लत कबूल। और भी इंग्रेडिएंट है लेकिन टॉप नोट पे ये मिलेगा आपको, जाफरान, रूट जाफरान, अंबर, रोज, किसी किसी को केवड़ा भी मिलता है इसमें, जो कि है नहीं, लेकिन नोट्स, तीन चार नोट्स मिलती है तो एक नई नोट्स रेडी होती है, जो जो हम सुन के रखे वो क्लिक होती है कुछ, और कुछ नहीं, लेकिन बेस्ट ऑफ इंडियन ट्रेडिशनल ऊद के साथ जो है मुखल्लत है, मुखल्लत काबूस, मुखल्लत काबूस सुपर ब्लेंड एंड इट इज वेरी वेरी सूदिंग, आपको ऑल्फैक्टरी नोज को बहुत ही पसंद आएगा, सुपर। मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट। अभी एक ये है मुखल्लत मारिया, ये सर आपने ये न्यू ब्लेंडिंग, हाँ बराबर, मुखल्लत मारिया ये नया ब्लेंड है हमारा अभी, ये उडी है, सॉफ्ट ऑरेंजी खुशबू है उड के साथ, ब्लैक करंट जैसे, ब्लैक हाँ ब्लैक करंट जैसे, और बिल्कुल सब मखल्लत से डिफरेंट मखल्लत की स्मेल है इसमें, आपको स्पाइसी और बर्नी नोट आएगी, बराबर, बर्नी नोट के साथ उडी आएगी। टॉप नोट्स वी हैव ऑरेंज, माइल्ड ऑरेंज, ब्लैक करंट, ग्रेप्स, फ्रेंड्स मुखल्लत मारिया न्यू ब्लेंड ऑफ आवर शॉप, माइल्ड ऑरेंजिश ग्रेपिश, जैसे ग्रेप फ्रूट होता है माइल्ड ग्रेप फ्रूट, माइल्ड ऑरेंजिश नोट्स, ब्लैक करंट नोट्स बोल सकते हैं हम लोग, ब्लैक करंट नोट अलोंग विथ स्पाइसी नोट्स एंड वुडी नोट्स, वुडी नोट्स, बर्निंग वुडी, बर्निंग वुडी नोट्स, यस, यंगस्टर्स विल लाइक इट वेरी मच, मे बी, न्यू ब्लेंड है, टाइम जाएगा थोड़ा, नहीं बट इट इज वेरी वेरी सूदिंग अगेन, थैंक यू। मुखल्लत मारिया, ये मुखल्लत आयशा है, ये अभी का जो है न्यू कॉमर्स के लिए मस्की उडी है, बहुत अच्छी नोट्स है, मस्की उडी फ्रेश, दिस इज अगेन अ न्यू ब्लेंड, न्यूली लॉन्च, हाँ न्यूली लॉन्च है, खत्म है आज इंशाल्लाह, कल में प्रोसीज हो जाएगा ये मुखल्लत आयशा, इसमें कौन से नोट्स है, उडी और मस्की फ्रेश है, यस, और प्योर वुडी एंड मस्की, मस्की मस्की नोट्स बहुत ट्रेंड में, अच्छा चल रहा है अभी, इट इज आउट ऑफ स्टॉक बट बाय नेक्स्ट टू डेज यू विल गेट इट डेफिनेटली, 15-20 दिन पहले ही इसको प्रोसेस किया गया है, अच्छा, और ये है शेख हमदान, और रेनी सीजन के लिए बहुत अच्छा है, फ्रेश डीप फ्रेश उडी, शेख हमदान, शेख हमदान एक्चुअली इट इज वेरी वेरी फ्रेश, हाँ उडी एंड फ्रेंची का 100% कॉम्बिनेशन है, गाइस दोस हु वांट टू गो फॉर फ्रेंच अलोंग विद ट्रेडिशनल, दिस इज शेख हमदान, वेरी वेरी फ्रेश नोट्स along with woody notes, yes, yeah, Sheikh Hamdan I had never seen, aur ye hai apne sab indian traditional attar jo pure form mein hai sab, rukhas, rukhas ye 2003-04 ka lot hai, 19 years running ho raha hai, 19 saal chal raha hai iska, ye to it is a desi attar rukhas, indian vetiver, fragrance lover must know ye vetiver kya hota hai, प्योर एकदम एकदम प्योर, कितना साल पुराना है सर ये, आप समझ लो 2003 और 4 का लॉट है, और ये मेरे सामने निकाला हुआ है, जिस टाइम ये निकल रहा था उस टाइम मैं कारखाने में मौजूद था, अच्छा वी हैव आवर ओन फैक्ट्री राइट, हां बराबर, कहीं से लेते नहीं, अपना निकाला हुआ है, वी हैव अ फैक्ट्री एट लखनऊ आई थिंक, नहीं नहीं कानपुर के पास में है, वी हैव आवर ओन फैक्ट्री, ये जो ट्रेडिशनल देसी अत्तर जो भी अलोंग विद उड वी डिस्टिल आवर सेल्फ यहां मतलब अपने फैक्ट्री पे, ये हो गया रूखस बेस्ट 2004 का लॉट, 2004 का 19-20 साल हो रहे हैं इसको, ओके, ये है रूज जाफरान, जाफरान प्योर, दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट अत्तर्स, इसको स्मेल करो आप, एकदम सौंधी सौंधी खुशबू केसर की, सुपर, ये सैंडल बेस्ड है, सैंडल बेस्ड है, प्योर सैंडल बेस्ड है, very very mild warm soothing kesar notes with a sandal base, kashmiri kesar, kashmiri kesar, again it is made from pure kesar kashmir, we have many many kesar but kesar from kashmir is the best quality, barabar, superb, mind blowing, amazing, matlab aur abhi aage aapka ye sandali rose hai pure, isko aap smell karo, स्वीट एंड रोजी, दिस प्योर रोज ऑन सैंडल बेस, सैंडली गुलाब, वेरी वेरी फ्रेश रोज अलॉन्ग विद द सैंडल बेस, बराबर,
ट्रेडिशनल है सर, वेरी ट्रेडिशनल, बेस्ट सेलर है। वाह, अभी आपका आ गया रू मोतिया सुपर, इसका स्मेल करो आप, प्योर रू मोतिया सुपर जैस्मिन। इस मोतिया जो नॉर्थ इंडिया में हम लोग मोतिया बोलते हैं, साउथ में इट इज कॉल्ड जैस्मिन। नहीं, ये जो जैस्मिन होता है ये एब्सोल्यूट नहीं है, ये सैंडल बेस है। जो सैंडल बेस जैस्मिन आएगा उसको मोतिया बोला जाता है। अच्छा, प्योर जैस्मिन जो है वो एब्सोल्यूट, वो भी है, वो अलग चीज है, उसको भी स्मेल कराता हूँ। प्योर जैस्मिन ऑन अ सैंडल बेस व्हिच इज कॉल्ड एज रू मोतिया। रू मोतिया बेला भी दे। अगेन आई कांट मेक यू स्मेल इट इन द कैमरा, बट जो लोग स्मेल करेंगे विल गो मैड। ये है सुपर सुपर, ये है एब्सोल्यूट रू जैस्मिन एंड रू बेला। अभी देखो इसका बेला, कोई बेला बेला में मोतिया, ये बंद फूल का, ये खुले फूल का है। अच्छा, ये है प्योर जैस्मिन एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट कोई इसका कोई बेस नहीं है। वैसे यू विल टेक योर नोज, सुपर प्रोडक्शन, पंची खुशबू है, बंच ऑफ जैस्मिन, सुपर स्ट्रांग पंच ऑफ जैस्मिन, लास्टिंग 4 घंटे 5 घंटे। आप कहीं भी ओकेजन में जा रहे हैं पल्स पॉइंट पे टिप करिए, आदमी सोचेगा कहाँ से बंच ऑफ जैस्मिन आ रहा है, ये खुशबू है इसकी। एंड प्योर एब्सोल्यूट ऑफ जैस्मिन, फुल्ली नेचुरल, ओनली यू विल गेट जैस्मिन मिल्क, नथिंग एल्स, नथिंग एल्स, एंड इट विल लास्ट 4-5 hours ओनली बिकॉज़ इट इज वेरी वेरी नेचुरल, नेचुरल एब्सोल्यूट है, एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट, हां इन एब्सोल्यूट वी डोंट मिक्स एनीथिंग। और अभी ये है बेला, रू बेला, इसका भी कोई बेस नहीं है, एब्सोल्यूट। अच्छा, दिस इज आल्सो एब्सोल्यूट। इन दोनों में फर्क क्या है? एक बंद फूल का है, ये खुले फूल का है। बंद फूल जैस्मिन, बेला जो है कली कली का फूल रहता है, और जैस्मिन जो है ओपन हो जाता है। पहले जो हम लोग ने देखा दैट वाज ओपन ओपन फ्लावर, जो जैस्मिन ओपन रहता है, पॉट जिसको ओपन रहता है उससे बना रहता है, और ये जो है बेला जो है कली का रहता है। एंड रू बेला इसमें आपको ग्रीन लीव्स की भी खुशबू मिलेगी साथ में। बराबर, This is made from closed pods of jasmine. On पहले हम लोगों ने जो देखा, that was made of jasmine open flower, yes. open pod. बराबर. हाँ, इसमें we can get leafy notes also leafy along notes. with jasmine. Jasmine. Very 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 classic, very classic. Rubella. Rubella. So guys, we have seen best of the mukhallas in the shop along with the traditional lakkas. ये customer एक बड़ा परेशान करके रखा था, सर ये प्योर है अनप्योर है, प्योर है अनप्योर है, खस रूखस। तो मैं बोला मैं खा के दिखा सकता हूँ आपको। अच्छा, तो मैं उसके सामने खाया दिखाया, तब जाके वो बोला नहीं सर ये प्योर है, एडेबल नहीं है। अच्छा, बस टेस्टिंग के लिए। अच्छा, अगेन इट इज अ वेरी वेरी प्योर आइटम, 100% नेचुरल। आपका फेवरेट कौन सा है? मलिक और अहूद, अहूद और मलिक मेरा दोनों फेवरेट, और ये जू ज़ाफ़रान एनी टाइम। This is my order which is being decanted in beautiful smaller bottles. Very strong. Can't resist to take them home. Was a wonderful experience shopping over here, and hope all the fragrance lovers will visit this shop and explore their mukhallats and oud oils.